बालोद जिला के जनपद पंचायत में से एक डोंडिलोहारा, जो वनों और पहाड़ों से घिरा हुआ है, जहां का मुख्य आय का स्रोत कृषि है और कृषि में पशुओं का इस्तेमाल होता है, तो जाहिर सी बात है पशुओं की देखरेख के लिए एक बेहतर अस्पताल की आवश्यकता होती है। किंतु इसके उलट यहां पर जानवरों के अस्पताल की हालात जर्जर है। आपको बता दें कि यहां छत्तीसगढ़ के कैबिनेट मंत्री महिला एवं बाल विकास विभाग का गृह विधानसभा है, जिनके कंधों में सरकार की चिन्हारी नरवा गरवा घुरुवा की देखरेख संरक्षण संवर्धन रहता है। परंतु इस डोंडिलोहारा ब्लॉक में जिला प्रशासन और कैबिनेट मंत्री की बेरुखी देखने को मिल रही है। छत्तीसगढ़ की चिन्हारी गरवा का अर्थ होता है पशु, और ऐसे ही पशु के स्वस्थ स्वास्थ्य के लिए भवन बना है, किंतु उक्त भवन खुद बीमार है, उसको खुद इलाज की जरूरत है। इसके बाद भी जिला प्रशासन के कान में जू नहीं रेंगना जिला प्रशासन की पशुधन के प्रति जिम्मेदारी व घोर लापरवाही को दर्शाता है। जिला प्रशासन को कई बार इस ओर ध्यान आकर्षित किया गया, फिर भी भवन निर्माण की स्वीकृति क्या मरम्मत भी करवाना मुनासिब नहीं समझ रहे। मैं यहाँ शासकीय पशु चिकित्सालय डोंडिलोहारा में पशु चिकित्सक सहायक शल्यज्ञ के पद पर पदस्थ हूँ। वर्तमान में 2 वर्षों से मैं यहाँ पे मेरी पदस्थापना हुई है, और जब से मैं यहाँ आया हूँ, यहाँ भवन और जो शासकीय स्टाफ क्वार्टर हैं, इसके संबंध में अपने उच्च अधिकारियों को इसके विषय में अवगत कराया है। वर्तमान स्थिति में यहाँ पे जो शासकीय भवन है वो पूर्णतः जर्जर हो गए हैं, और यहाँ पे जो बिजली वगैरह की जो सप्लाई की व्यवस्था है वो भी पूरी जर्जर है। तो हमारे यहाँ की जो मशीनें हैं वो भी काम नहीं कर रही हैं, कंप्यूटर सिस्टम वगैरह भी काम नहीं कर रहा है। तो हम लोग उसकी रिपोर्टिंग वगैरह अपने घर से कर रहे हैं वहाँ पे भी। और इस संबंध में हम लोग मतलब चाहते हैं कि जो स्थानीय जो पशु पालकों को ज़्यादा से ज़्यादा हम सेवाएं दे पाएँ। तो हमारे यहाँ ये खंड स्तरीय जो चिकित्सालय है, तो यहाँ पे मूलभूत जो सुविधाएं हैं वो रहने पर ही हम अच्छी सेवाएं दे पाएंगे उनको। और चूंकि ये चारों तरफ से अहाता नहीं होने के कारण अब ये जर्जर हो गया है, और किनारे की जो जमीनें हैं वो दूसरे लोग अवैध कब्जा करके वहाँ पे अपना या दुकान या बहुत सारी जो है बना चुके हैं। और वर्तमान में अभी दूसरी जो संस्थाएं हैं वो भी आके यहाँ पे कभी शौचालय, ऑलरेडी यहाँ पे शौचालय बना हुआ है, दूसरा शौचालय भी बनाने का प्रस्ताव यहाँ पे दिया गया है, जो गड्ढा हो गया है। अभी भी कोई भी अधिकारी कर्मचारी या पशुपालक के ऊपर स्लैब गिरने से गंभीर घटना हो सकती है। हाँ, वर्तमान में इस संबंध में कल हमारी बैठक हुई थी सीओ जिला पंचायत साहब और कलेक्टर मैडम के अध्यक्षता में। तो उन्होंने इस संबंध में हमें बहुत सारी जानकारियां दी, और निश्चित तौर पे शासन की ये योजना बहुत फलीभूत होगी, क्योंकि हमारी जो संस्कृति है उससे जुड़ा हुआ यह जो योजना है। और जो गांव जो कहते हैं ना, हमारे यहाँ 70% गांव जो पॉपुलेशन हो गांव में रहती है। तो निश्चित तौर पे जब ये सीधे तौर पे हमारा कृषि है वो अगर विकास करेगा, तो जो लोग हैं उनको अच्छा भोजन, जैसे कहते हैं, या भी जो केमिकल युक्त हम भोजन कर रहे हैं, तो ऑर्गेनिक फार्मिंग की, जैविक कृषि की बात करते हैं, और किसान की आय दुगनी करने की बात करते हैं। ये तभी संभव है जबकि हम कृषि, पशुपालन एवं जो अन्य जो लाइन डिपार्टमेंट है, इन सबको एक साथ लेकर अगर कृषक काम करे, तो ही साल भर में उसका आय का स्रोत बना रहेगा, साल भर उसको रोजगार मिलेगा, और हमारे यहाँ जो ग्रामीण व्यवस्था है वो ज्यादा से ज्यादा आर्थिक एवं सामाजिक रूप से सुदृढ़ होगी, और लोगों का पलायन भी रुकेगा इससे। तो निश्चित तौर पे ये बहुत अच्छी योजना है।